अगर हम बच्चों में ही बात करें तो किस तरह की खांसी या किस तरह के लक्षणों में हमें तुरंत बच्चों को जो है अस्पताल ले जाना चाहिए? जी। देखिए, खाँसी अगर हो रही है और उसके साथ साँस फूल रहा है और बहुत तेज़ बुखार आ रहा है, गले में दर्द है या चेस्ट में पेन हो रहा है, तो ये एक लक्षण है जो कि इमरजेंसी की तरफ जाते हैं। और अगर साथ में उसका हम देखते हैं कि लेवल्स ऑफ एसपीओ2 जो कि कोविड में भी बहुत फ्रीक्वेंटली देखा जाता था, यानी ऑक्सीजन लेवल क्या है हमारा, तो वो चेक करने के साथ-साथ अगर बहुत ज़्यादा और कई बार बच्चों के अंदर एकदम एक्यूट स्टेट में चला जाता है बच्चा, साथ में कन्वल्जन बुखार, क्योंकि बुखार भी होता है कई बार और बुखार के साथ-साथ कन्वल्जन यानी दौरे भी आ सकते हैं बच्चों को, खाँसी, जुकाम, नज़ला होने के साथ-साथ। तो जहाँ एक ऐसी इमरजेंसी स्टेट बनती है, वो डॉक्टर ही निर्धारित करेगा कि इसमें इमरजेंसी स्टेट क्या बन रही है, जी। चेक करके, इन्वेस्टिगेट करके और फिर इमीडिएटली बच्चों को प्राइमरी हेल्थ सेंटर या जो भी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हैं वहाँ रेफ़र करने की ज़रूरत पड़ सकती है। बिल्कुल, हम इलाज पर भी आएँगे, लेकिन एक सवाल यहाँ पर ये भी बनता है कि आमतौर पर खाँसी में सुधार कब तक आ जाता है? अगर सुधार ना हो, मैं अस्पताल जाने की बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे कि आपने कहा कि सेल्फ लिमिटिंग भी है और अपने आप भी कुछ लक्षण जो हैं सही हो जाते हैं या नॉर्मल जो घरेलू उपाय करते हैं। अगर ना हो और बढ़ रहा है, तो हम कैसे देख सकते हैं कि एक टाइम लिमिट क्या होती है कि खांसी इतनी देर में, अगर हम बहुत नॉर्मल, जिस तरह से आपने कहा कि कॉमन कोल्ड है और अपने आप सही होने वाला है, तो क्या ड्यूरेशन रहती है इसकी? देखिए, मैक्सिमम 2 से 3 हफ्तों में रिज़ॉल्व हो जाना चाहिए। अगर कोई भी खाँसी, जुकाम या कोई भी ऐसा लक्षण जो है 3 हफ्ते से ज़्यादा जा रहा है और रिज़ॉल्व नहीं हो रहा, बढ़ रहा है और बच्चे की परेशानी, बच्चा हो कोई भी व्यक्ति हो, उसकी परेशानी बढ़ रही है, देखने को ज़्यादा दिक्कतें आ रही हैं, सीने में दर्द हो रहा है या गले में दर्द बढ़ रहा है या प्रोडक्टिव कफ होता जा रहा है। कई बार ऐसा भी देखने को मिलता है कि कफ के साथ साथ बलगम में खून की आने की भी संभावना हो जाती है। तो अगर ये लक्षण देखने को मिल रहे हैं तो ये इमरजेंसी स्टेट होती है। तो 3 हफ्ते तक तो रिजॉल्व हो जाना चाहिए खांसी, और अगर उसके बाद जाती है तो इमीडिएटली पेशेंट को जरूर डॉक्टर के पास ले जाना संभाविक रूप से इम्पॉर्टेंट हो जाता है। अब सबसे अहम मुद्दे पर, अहम सवाल पर आते हैं, क्या जो एलोपैथिक सिरप्स हैं वो बच्चों को दिए जाने चाहिए, नहीं दिए जाने चाहिए? किन बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है? जी, देखिए, वैसे तो ये कहते हैं कि 2 साल से कम उम्र में बच्चों को सिरप्स, कफ सिरप्स नहीं देते हैं और पीडियाट्रिशियंस यानी डॉक्टर, जो बच्चों के डॉक्टर्स हैं, वो चेकअप करके निर्धारित करते हैं कि क्या कफ सिरप की ज़रूरत है या नहीं है। जी। क्योंकि बच्चे, छोटे बच्चे टैबलेट्स तो नहीं ले पाते हैं, तो इसलिए कफ सिरप्स आर अवेलेबल जो उनको दिए जाते हैं। और कफ सिरप जो है बेसिकली किस टाइप का है, उसके अंदर क्या कॉन्स्टिट्यूएंट हैं, उसकी एक्सपायरी तो नहीं है, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो कि समझने ज़रूरी हैं, क्योंकि कई लोग जो हैं मतलब ओवर द काउंटर जाकर के केमिस्ट से ले लेते हैं दवाई। देश में हमारे बहुत ज़्यादा कॉमन है। तो वो ओवर द काउंटर जो प्रोडक्ट्स ले रहे हैं उसमें क्या कॉन्स्टिट्यूएंट है, क्या उसमें केमिकल्स हैं जो किसी को रिएक्ट करने की संभावना रख सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि वो एक्सपायरी भी होते हैं, तो या शॉर्ट एक्सपायरी ड्रग्स होती हैं, वो सिरप्स होते हैं, वो भी दिए जाते हैं बच्चों को, तो वो कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचाने की संभावना रखते हैं।